कि कैसे हम बच्चे की एक्सरसाइज कराएंगे ताकि बच्चों के जो हाथों पैरों में जो हाथ हो रहा है या पैरों में मूवमेंट आ रहा है तो चलो ऐसे हिलता रहता है, हमेशा ऐसे हिलता रहता है। सोने के बाद हिलता होगा, नहीं कम हिलता होगा, उस समय नहीं हिलता होगा, पैरों में हरकत होती होगी। ठीक है, मेरा हाथ पकड़ो बेटा, पकड़ो कस के, पकड़ो और कस के दबाओ। कौन कहाँ रहते हो, घर कहाँ है? और तेज बोलो, क्या बोल रहे हैं? सकलदीपपुर। पापा का नाम क्या है? छोड़ो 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 छोड़ो, कुछ नहीं, छोड़ो, रिलैक्स रखो। बस छोड़ दो, धीरे छोड़ दो, छोड़ दो, सीधे लेट जाओ, सीधे लेट जाओ। हाँ, बैक गहरी सांस लो, ढीला छोड़ो, छोड़ो। छोड़ो आराम से। हाँ, कंधे को पकड़ो, दोनों घुटने मोड़ के ऐसे ऐसे इसको कराना है। ये ऊपर से पकड़ जाओ टाइट। हाँ ठीक है, ये ऐसे कराओगे आप। हाथ यहाँ पे और फिर हाथ वहाँ रखो। हाँ, ये ऐसे। ये धीरे ऐसे अपने लेके उठाना, उठा के ऐसे 5 सेकंड रोक के रखना। ठीक है, और ढीला छोड़ देना। ऐसे उठाओ, उठा के रोक के रखो 5 सेकंड तक, ढीला छोड़। ठीक है, फिर हाथ हटा दो जी, पहले सीधे कंधे की तरफ ले जाएंगे, फिर दोबारा उल्टी करने की तरफ। ठीक है ना, इधर से हाथ यहाँ रखो, उसके ऊपर पैरों को ऐसे उठाइए और ठीक है, इधर से ऐसे उठा के। ठीक है, जितना कराओगे उतना पैर खुला होकर चलाते हैं। एक हाथ रख के ऐसे पकड़ लो। ठीक है ना, ये दोनों पैरों में सोचने का बस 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 बस। चलो, चलना है कि नहीं दूसरे बच्चों की तरह? ऐसे मोड़ो, फिर दूसरे कंधे की तरफ मोड़ेंगे। ठीक है, यूँ ऐसे रख लिया। ठीक है, और धीरे धीरे उसको उठाएंगे, जितना बच्चा उठाने दे उतने पे रोके, 5 सेकंड तक रोके। ठीक है, फिर यूँ ऐसे पकड़ो एक हाथ में,
पोजीशन से ठीक है, फिर उठा के न्यू ऐसे ले आओ, ठीक है, यहाँ कैसे लो, ठीक है, यहाँ की ऐसे, ये ऐसे, फिर उठाओ, ये ऐसे, 8-10 बार उसको करो, ठीक है। ऐसे पकड़ लो, ऐसे इतनी देर रोक के रखो 3 से 4 सेकंड, पीछे की तरफ, ठीक है, दोनों हाथ इधर, दोनों घुटने मोड़ो बेटा, रखो बराबर रखो, कंधे को बार बार जो कमांड करो कि कंधे को बराबर, ठीक है ना, नहीं हो तो यहाँ पे ऐसे एक बार वापस रखो, ठीक है, कमर उठाओ, ऐसे उठाओ, उठाओ, हाँ, ठीक है, नीचे ले आओ, उठाओ, फिर से, नीचे लेके आओ, फिर से उठाओ, नीचे लेके आओ, ठीक है, फिर एक पैर ऐसे इसी में उठाओ, अब उठाओ बेटा, उठाओ, उठाओ, नीचे रखिए, हाँ ठीक है, नीचे ले जाओ, फिर से उठाओ, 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 ठीक है, ये पैर मोड़ो, इस पैर को उठाओ, पैर उठाओ, उठाओ, थोड़ा सा नीचे से हल्का सा बच्चे को सहारा दे देगा ताकि ऐसे उठा ले जाए, ठीक है, ठीक है, नीचे, अब पेट के बल आ जाओ, ठीक है, इसके ध्यान के नीचे ऐसे रख दो, ठीक है, उसके दूसरे हाथ यहाँ रख के धीरे एक ध्यान करो और यहाँ से उठा के ऐसे ये पैर रखो, दोनों हाथों से ठीक है, सेम काम, ठीक है, रोक के रखो 5 सेकंड तक, ठीक है, फिर यहाँ ऐसे, ठीक है, इन दोनों पैरों को मोड़ो, थोड़ा सा नीचे, इसको इस पोजीशन में, ठीक है, अपने पैर उठाओ बेटा, ऐसे पूरा पैर, एक पैर, एक पैर, एक बार उठाओ, कोई ऐसे उठाओ, धीरे धीरे उठाओ, उठाओ, ठीक है, इस पैर को उठाओ, यहाँ से यहाँ ये ऐसे, उठा को बढ़िया, लोड हो जाए, थोड़ा सा ये करके गहरी सांस लो बेटा,
इतनी एक्सरसाइज कराओ, फिर 15 दिन बाद हमको मिलो, 15 दिन बताते हैं फिर कौन सी एक्सरसाइज करानी है। और घर पे इतनी एक्सरसाइज आप रेगुलर कराओगे इसकी, और सुबह और शाम दोनों टाइम, मतलब समझिए कि 40-30 आधे घंटे तो जाएगा ही जाएगा आपका। ठीक है, उठ जाओ बेटा, उठ जाओ, चलो इधर हमारे सामने खड़े हो जाओ, पीछे और पीछे जाओ। ठीक है, अभी एक बार उठा, चलो उठाओ, सामने देखो मेरी तरफ, ऐसे एक पैर पे इसको खड़े रखो। ठीक है, दूसरे पैर पे खड़े हो जाओ, सामने देखो। ठीक है, दोनों पैर मोड़ो, आ जाओ नीचे बैठो, और आगे नीचे बैठो बेटा, बैठ जाओ सीधे, पूरे घुटने पे बैठ जाओ, आराम से बैठो। हाँ बैठो, हम छोड़ रहे हैं, आराम से बैठो, छोड़ दे, गिर है क्या, बैठो ऐसे बैठो, उठ जाओ, छोड़ उठो, उठ जाओ, फिर से बैठो, नीचे नहीं देखो, सामने देखो, सामने देखो। चलो उठो, फिर नीचे बैठो, उठो। ठीक है, ये सारी चीजें भी करो। फिर उसके बाद खड़े होके यहाँ पे इसको बेंच पकड़ो। हाँ ठीक है, चलो ऐसे वाला। ठीक है, ये पैर, ये वाला पैर ऐसे उठाओ, देखो हमारी तरफ देखो, हम ऐसे उठा रहे हैं, उठाओ इस पैर को, हाँ उठाओ, सीधा कर दिया, ये सीधा, वो दूसरा घुटना भी सीधा रखो, मोड़ो, ये पैर भी सीधा रखोगे। चलो उठाओ, उठाओ, सामने देख के इसको ऐसे रखो, ऐसे उठाना है। ठीक है, सीधे हो जाओ, जो ऊपर से पकड़ दिखाइए, ऊपर ऐसे ऐसे कर, सामने से छोड़ दो। ऊपर देखो, थोड़ा सामने, इसको दीवार के सहारे, और इधर आ जाओ, दीवार के सहारे सट जाओ। ठीक है, और पैर एकदम सटा दो पीछे, एक दीवार से सट जाओ, और सट जाओ। ठीक है, बैठो बैठो, दीवार से सटते हो, बैठो, खड़े जाओ, फिर से जाओ, पैर पीछे करो, और आधा ही बैठना है, आधे के बैठ फिर से उठ जाना। ठीक है ना, चलो बैठो, उठ जाओ, उठ जाओ, बैठो, उठ जाओ, सामने देखो, नीचे नहीं, चलो सामने देखो, ऊपर, हाँ चलो उठ जाओ, हाँ चलो बैठो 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 बैठो, हाँ उठो, हाँ फिर से, हाँ हाँ चलो। नेक्स्ट टाइम आओगे तो हम कुछ बॉल बता देंगे, बॉल पे एक्सरसाइज करने के लिए बड़ी बड़ी बॉल आती है, उससे बच्चे को बॉल पे जब कराओगे तो बच्चा बैलेंस करना थोड़ा सीख जाएगा। जैसे कहीं से उसको गिरने में या कहीं चलते चलते गिर जाता होगा तो उसमें काफ़ी ज़्यादा फायदा मिलेगा। पहले भी इतनी कराओ, ठीक है, इतनी करके आप आपकी, ठीक है।